अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब और क्या हाल है। तो ये देखिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पहले के क्लिप्स जो कि मैंने हमें बनाए थे। और ये बन रहा है करेले और चने की दाल का सालन। तो करेलों को जो है मैंने छिलका उतार के नमक लगा के धूप में रखा और फिर उनको धो के अच्छे तरीके से थोड़ी देर धूप में ही ड्राई किया। और बहुत ज़्यादा जो होते हैं ना करेले बिल्कुल बगैर जायके के, वो मुझे पसंद नहीं है। थोड़े थोड़े मुझे कड़वे ही अच्छे लगते हैं, तो मुझे कड़वाहट आती है तो वो ही करेले अच्छे लगते हैं। इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा इनको जो है धूप में भी नहीं रखा। और बस ये प्याज हो रहा है फ्राई और उसके बाद करेले डाल लिए हैं। तो चने की दाल जो है वो मैंने पहले ही बॉईल करके रख ली थी। तो अब जो है करेले जब तक क्रिस्पी फ्राई से हो जाएंगे तो उसके बाद जो है इसके अंदर जो है टमाटर और लहसुन अदरक का पेस्ट और उसके बाद उबली हुई चने की दाल डालेंगे और साथ ही मसाले भी जो है वो फिर ऐड करूँगी। और ये टमाटर जो है फ्रीज़ किए होते हैं मैंने, तो वो उन्हीं को मैं निकाल के कूट लेती हूँ। तो क्योंकि फ्रीज़ जो हुए होते हैं वो आसानी से मतलब कूटे जाते हैं, तो मैं वही कर लेती हूँ। और ये दाल जो है ये देख लें बॉईल करके रख ली थी। अच्छा जी, इसके बाद जो है बाकी हल्दी मिर्च नमक ज़ीरा डाला है मैंने, और लहसुन अदरक का पेस्ट भी मैंने डाल दिया था। तो ये सब अब मिक्स करेंगे इसको। और इसके बाद जो है मैंने पानी थोड़ा सा और डाल लेना है, क्योंकि ये दाल जो है थोड़ी सी और उसको जो है मतलब टाइम लगेगा गलने के लिए। तो बस वो मैं हल्की आंच पे भी रख दूँगी और ये हो जाएगा रेडी। चने की दाल और करेलों का जो है सालन बहुत ही मज़े के लगते हैं ये। और ये देखिए नेक्स्ट डे का क्लिप है जो कि बन गई थी दाल भी। तो ये हम नाश्ते में जो है ये खा रहे हैं। हलवा भी है, चने की दाल भी है, पराठे और चाय। नाश्ता कर रहे हैं नेक्स्ट डे मॉर्निंग का। ये क्लिप सारे मेरे घर के हैं लिया कि, और ये सब मैं आपके साथ अभी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही मज़े की बनी थी। देखें दाल भी गल चुकी थी और करेले मुझे क्योंकि अच्छे लगते हैं वो, इसलिए आपको ज़्यादा नज़र नहीं आ रहे होंगे। मैंने ऐसे ही खा लिए। मुझे जो है ना वैसे भी और करेले की सब्ज़ी वैसे ही अच्छी लगती है, बिल्कुल बग़ैर किसी कीमे या दाल या किसी के बने हो तो वो भी मुझे ऐसे ही अच्छे लगते हैं। और नेक्स्ट जो है ये बना रही हूँ मैं भी भिंडी और चिकन का सालन। तो ये प्याज में भिंडी हो रही है फ्राई। पहले प्याज थोड़ा सा फ्राई कर लिया था, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन उसको नहीं किया, लाइट सा प्याज फ्राई किया था। और बीच में जो है भिंडी भी डाल के मैंने फ्राई कर ली थी। और फिर जो है मुझे पतीला कम लग रहा था तो इसलिए मैंने ये इसमें ट्रांसफ़र करके भिंडी और ये जो है बोनलेस चिकन इसमें ऐड कर दिया।
और ये भी इस तरीके से बहुत ही ये मज़े के लगते हैं। भिंडी और चिकन का सालन जो है, चिकन मतलब आप हड्डियों वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये मैंने पास बोनलेस का ही पैक पड़ा था, तो मैंने वो भी मतलब फ्रीज़र से निकाल के ऐड कर लिया बीच में ही। ये जो है बन गया है तकरीबन चिकन और भिंडी का भी सालन। और ये मैं प्याज को ग्राइंड करके और ये फ्राई कर रही हूँ। और ये भी मसाला बना रही हूँ चिकन कोफ्ते का। चिकन के कोफ्ते जो है वो उनका सालन मैं बना रही हूँ, तो वो फ्रीज़ हुए थे। और ये जो है प्याज फ्राई हो रहा है, और ये टमाटर और लहसुन अदरक का जो है ये मैं इनको लंगड़ी में कूट रही हूँ। और अब ये इसके अंदर मिर्च, नमक, हल्दी और ज़ीरा मैं ऐड करती हूँ लाजमी। और सूखा धनिया भी थोड़ा सा मैंने ऐड किया इसमें। तो ये इनको जब तक इसकी ग्रेवी जो है अच्छे से फ्राई होती, इसको फ्राई कर लेंगे। मसाला जो अच्छे से जो है इसको भून रहे हैं। मसाला भून के इसके अंदर मैंने जो है चिकन के ये डाल दिए हैं कोफ्ते। और इनको उसी तरीके से थोड़ी देर छोड़ देंगे, ज़्यादा हिलाएंगे नहीं। ताकि ये थोड़े से डीप फ्रोस्ट हो जाए। और थोड़ा सा पानी में डाल दूंगी, और फिर जब ये डीप फ्रोस्ट हो जाएंगे तो उसके बाद इसको चम्मच के साथ हिला लेना है। और 10 से 15 मिनट में ये जो है जब तक अच्छे से ये गल जाते हैं, बन जाते हैं। और ये देखें, जितना आपने शोरबा रखना हो ये इस तरीके से। तो अब ये इसको रख सकते हैं और बना लेंगे। ये बहुत ही
मज़े के बनते हैं। और एट द एंड इसमें थोड़ा सा गरम मसाले की एक चुटकी भी हम जो है ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे। तो ये देखिए ये रेडी हो गया है। एक चिकन और आलू के कबाब बनाए थे मैंने, और ये चिकन का सालन, चिकन कबाब कोफ्तों का। ये देखिए ये हो गया है रेडी। और ये है अगेन नाश्ते का क्लिप। तो ये है चाय पराठे, चाय के साथ पराठे। और ये देखिए इसको बस गेम्स की बड़ी, आजकल बच्चे जो घर पे हैं तो बस वो ज़्यादा टाइम उनका जो है गेमिंग पे और इसी तरीके से स्पेंड हो रहा है। और ये हमने मंगवाया था पिज़्ज़ा घर पे दोपहर में, और बहुत मज़े का था। फर्स्ट टाइम हमने यहाँ से इससे का ट्राई किया है ये, और बहुत ही अच्छा था ये। बच्चों को ख़ासतौर पे बहुत पसंद आए। और ये देखिए दिन का टाइम है, गर्मी शदीद, और ये इसको जो है साइकिल अपनी धुनी है, धूप है बहुत ज़्यादा। और ये है रोल्स, ये स्प्रिंग रोल्स हैं, और कुछ जो है आलू के भी रोल्स हैं। तो ये कब से पड़े हुए थे और मैंने इसलिए फ्राई कर लिया कि अब ये जो भी फ्रोज़न है फ्रिज में सामान वो सारा ख़त्म किया जाए, क्योंकि फिर हमने मरी जाना है। तो इस वजह से ये सब जो है निकाल कर फ्राई कर लिया था ताकि खाया जाए। और काफ़ी सारी चीज़ें जैसे रखी होती हैं रूटीन में, तो फ्रिज तो करना था बंद, इस वजह से जो है सब मैंने आहिस्ता आहिस्ता निकाल लिया और जो है वो उस तरीके से यूज़ कर लिया। तो ये भी जो हैं रोल्स सर्दियों उसके रमज़ान में बने हुए थे, तो वो मैंने अब जो है फिर निकाल के कर लिए थे फ्राई। और ये मैं चिकन का क्विक से रेसिपी बना रही थी। इसमें दही, ज़ीरा, धनिया, नमक और मिर्च, हल्दी ये सब डाल के मैरिनेट करके इसको रख दिया चिकन को, और बस थोड़ी सी देर इसको घंटा 1 घंटे के लिए आप मैरिनेट कर लें। बहुत ही ईजी सी चिकन की ये बन जाती है सालन, कढ़ाई सी, बहुत बहुत ईजी। और बस इसमें कुछ भी नहीं डलता, बल्कि ये स्टीम रोस्ट कह लें, कढ़ाई भी नहीं कह सकते इसको। बहुत मज़े का ये बन जाता है जैसे। तो मैंने बस इसमें सब भी मसाले डाल के रख देती हूँ, और फिर जब ये मैरिनेट हो जाए, जिस तरह जितनी देर आपने रखना हो, जैसे आप काम कर लें 1-2 घंटा, तो उसके बाद जो है फिर इसको कुकिंग ऑयल भी थोड़ा सा डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं, हाफ़ कप कुकिंग ऑयल का डाल के हल्की आंच पे बिल्कुल इसको रख दें चूल्हे पे।
तो ये कुक हो जाते हैं, क्योंकि ये अपना भी चिकन का पानी होता है और दही जो है वो भी उसमें भी वो पानी वो छोड़ देता है, दही तो गल जाती है। तो बहुत ही अच्छे से जो है चिकन स्टीम सा एक किस्म का ना फ्राई हो जाता है और बहुत ही ये देखिए जायके में भी मज़े का होता है ना। इसमें मतलब लहसुन अदरक या प्याज टमाटर कुछ भी नहीं है, बस सिंपल चिकन, और इसका फिर भी ग्रेवी भी बन जाती है और आप रोटी के साथ खाना चाहें तो खा सकते हैं। और बहुत ज़्यादा मज़ा की लगती है, मज़ा आता है इसको खाते हुए। ये बिल्कुल देखिए इतना ज़्यादा गल गई कि हड्डियाँ भी जैसे अलग हो गई हैं, इतना गोश्त जो है इसका नरम होता है। और ये देखिए ये है हम पी रहे हैं, ये है इलायची का शरबत, और सालन है गर्मा गर्म कीमा आलू, दही और सैलेड है साथ, और साथ है तंदूर की रोटियां जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं और ना चाहते हुए भी आप बहुत ज़्यादा जो है खा लेते हैं गर्मा